और भाई अर्पित क्या हाल चाल? बढ़िया था तू। बढ़िया यार तुझे बात बतानी है मुझे। बात तो ये बताई तुझे भी। अबे पहले तू बता पहले यार, तू बता पहले यार। ना पहले तू बता पहले यार, क्या बात है? पहले तू बता देना पहले यार। बस साले हाथ उठागा तुम। यार अर्पित मैंने ना यार एक लोन दिया सेट कर ली फेसबुक पे। अबे लोन तो मैंने भी सेट कर लिया यार। अबे मैंने तो रिचार्ज भी करा लिया यार। चार्ज तो मैंने भी करा दिया। अबे कहीं ये तो धर्मपाल नहीं है। अबे किस नाम से है तेरी आईडी? मेरी धर्मपाल नाम से है। धर्मपाल? और लोनिया की आईडी किस नाम से है? लोंडिया की आईडी तो एंजल प्रिया नाम से है। प्यार से मैं सोन परी बुलाता हूँ। इससे तो मैंने रिचार्ज भी करा लिया। अबे चल तुझे यार अपनी सोनपरी से बात कराता हूँ यार, रुक जा। अबे अभी कराता हूँ, रुक जा। अबे ना रहने यार, रुक जा। अबे ना यार रहने यार, समझो। और बस మీరు కాల్ చేస్తున్న నంబర్ ప్రస్తుతం స్విచ్ ఆఫ్ చేయబడింది। स्विच ऑफ क्यों आ रहा है यार फोन? बोल। अबे सोनपरी हो गई यार। चल तो आजा यार, कल बात आजा, कल कर लीजिए यार। अरे उठा ले मेरी सोनपरी। हेलो, ठीक बोल। दुश्मन न करे दोस्त ने वो काम किया है, उम्र भर का गम हमें इनाम दिया है। पहले तो होश छीन लिए जुल्म सितम से, दीवानगी का बाद में बात करूंगी जानू, मैं बाजरा लेने जा रही हूँ। थोड़ी देर और बस, अभी 4 घंटे ही हुई है जानू। बस तुम 1.5 घंटा और बात कर लो, मेरे पूरी दोपहर कटनी है जानू। सीना बोलिया कर छोरी रे, देसी की फैनी अपनिया हो रही है। मेरी माँ बोले जो बोली वो ना छोटू मैं, जो मेरी तरफ तय कलियर। आज ऐसा बता ही देता हूँ। कौन? अबे मैं हूँ। अबे मैं हूँ। हाँ बता, क्या कर रहा है? अबे तो बात बतानी मुझे यार। मुझे पता था तू ये सोनपरी। मुझे माफ कर दे नितिन यार, मुझे नहीं पता था तू है यार, मुझे माफ कर दे नितिन यार। पता क्या काम था? अब कुछ नहीं यार, मैं तो कह रहा था यार क्या हाल है। चल तो यार फिर मैं बाजरा काट लूँ, तू निकल यार। मैं ठीक लेट हो रहा हूँ। है, ठीक है, फिर काटो यार, जाओ। ठीक है। अबे कहाँ है तू? अर्पित आना रहा है। मैं बैठा हूँ, मैं इतनी देर हो गई। हाँ बस 1 मिनट में आ रहा हूँ। जल्दी आ। चल ठीक है जल्दी आ जा। चल फिर यार, इतने सोनपरी से ही बात करके देखता हूँ, इतना अर्पित है। यार इसका कॉल आ गया। हेलो, अरे कहाँ है मेरी सोनपरी? तेरे लिए हर रोज है जीते, तुझको दिया मेरा वक्त सभी, कोई लम्हा मेरा ना हो तेरे बिना। अब कहाँ रह गया यार, कितना टाइम
टाइम हो गया है ना अभी तक, देखूंगा अभी कहाँ है यार। जानू आवाज ना आ रही। अब आ गई। रुक जा यार, अबे यार ये तो उधर है। कैसे रो रहे हैं भाई? अरे यार मोनू यार, जिसे मैंने सोनपरी समझा वो तो शक्तिमान निकला। अबे मैं ना 4GB की चिप फेंक के अपनी 199 का रिचार्ज कराया इसका। अरे चल चुप जा यार, चल। और इसने एक बार भी ना सोचा क्या बीतेगी मुझ पे। यार सोचा तो था यार, चल कम से कम सोचा तो। वैसे क्या सोचा तूने? 250 की चब्बी की 199 का रिचार्ज और 51 कहाँ गए? 51 का तेरी लंबी उम्र का प्रसाद चढ़ाया मैंने। पता ही वही मोनू लड्डू ना दिया मैंने। दिया तो था भाई। हमें ना दिया क्या? लड्डू। तेरे लिए हर रोज है जी